नमस्कार दोस्तों, लाभ अनबॉक्सिंग पर आप सभी का स्वागत है। आज मेरे पास है ज़ूक का और एक ब्लूटूथ स्पीकर। इसका नाम है ज़ूक ब्रिक। मॉडल नंबर देखिए लिखा हुआ है ZB-BS300 और कुछ स्पेसिफिकेशन इधर मेंशन हुआ है, जैसा कि TF कार्ड, मोबाइल और लैपटॉप का भी पिक्चर दिया हुआ है। इसका मतलब दोनों डिवाइस पे ये सपोर्ट करता है। माइक है इस पे, FM रेडियो भी सपोर्टेड है, एक अच्छा बात है। और वॉक्स केबल का कनेक्टिविटी है। और जो मेन हाईलाइट फीचर है इसका लिथियम आयन रिप्लेसेबल बैटरी, जो BL5C जो नोकिया का फ़ोन पे आता है वैसा ही बैटरी इस पे है। और जो एडवांटेज है इसका, अगर बैटरी आफ्टर लॉन्ग टाइम अगर ख़राब हो जाए तो इसके लिए आपको सर्विस सेंटर नहीं जाना पड़ेगा। वैसा वाला BL5C बैटरी मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। वैसा वाला बैटरी आप इस पे अटैच करके फिर इसको काम पे ले सकते हैं। एक अच्छा बात है, ज़ूक का ये मॉडल पे ऐसा आता है। और देखिए स्पीकर दिखने में ऐसा है, ऐसा छोटा सा है स्पीकर, ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं है। मैं वो भी दिखाऊंगा आप लोगों को, पता चल जाएगा आप लोगों को। और इधर देखिए MRP मेंशन हुआ है 1495 और ऑनलाइन पे आपको 800 से 900 ऐसा प्राइस पे मिल जाएगा ये। और मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। और वारंटी इन्फॉर्मेशन देखिए दिया हुआ है, वहाँ 1 साल का लिमिटेड वारंटी, एक अच्छा बात है। सर्विस सेंटर भी आपको मिल जाएगा। और थोड़ा हाईलाइट इधर मेंशन हुआ है, देखिए USB का सपोर्ट भी मिलता है इस पे, और TF कार्ड का भी सपोर्ट मिलता है। और ब्लूटूथ प्रोफाइल 3.0 और हैंड्स फ्री टेलीफोन। इसका मतलब कॉलिंग भी, आप कॉल आने के बाद आप रिसीव करके बात कर सकते हैं। 3 वाट का RMS पावर है। ड्राइवर यूनिट दिया हुआ है। और फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स देखिए मेंशन हुआ है। और चार्जिंग वोल्टेज 800 mAh का, मतलब 5 वोल्ट 800 mAh का बैटरी है। और रिमूवेबल बैटरी। और ब्लूटूथ डिस्टेंस 10 मीटर। और बॉक्स कुछ इस तरह का आता है। चलिए इसको खोल लेते हैं। एक्चुअली मैं खोल लिया था ऑलरेडी, दिखा देता हूँ आप लोगों को। बॉक्स पैक ज़्यादा कुछ तो नहीं है। इसका मेन यूनिट है देखिए, ये जो इनसाइड बॉक्स जैसा लिखा हुआ है ऐसा ही मिलेगा आपको। ये ब्रिक, ये वाला ज़ूक का ब्रिक ब्लूटूथ स्पीकर, बैटरी है, USB चार्जिंग केबल, ऑक्स केबल, हैंड स्ट्रैप, इसका मतलब ये वाला ये अटैच करके दिया हुआ है। और यूज़र मैनुअल, लिमिटेड वारंटी। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये है स्पीकर, छोटा सा, एकदम छोटा सा स्पीकर है। और खूबसूरत दिखता है, बहुत क्यूट सा दिखता है, छोटा सा एकदम स्पीकर। और यहाँ पे एक LED आता है, इसका मतलब प्ले टाइम यहाँ डिस्प्ले होगा रेड कलर का, वो देखने में अच्छा लगेगा। डार्क रूम पे रेड कलर बहुत ब्राइट दिखता है। और ऊपर के साइड पे देखिए, यहाँ पे जो ये पॉज बटन और कॉल जो उठाने का काम ये करता है। और ये फॉरवर्ड और जो साउंड इंक्रीज होगा, और इससे बैकवर्ड और साउंड डिक्रीज होगा। और इस पे मोड चेंज होगा। और पीछे देखिए USB का कनेक्टिविटी है, ऑन ऑफ दिया हुआ है। और चार्जिंग पोर्ट इधर देखिए 5 वोल्ट DC और TF का माइक्रो SD कार्ड। और ये है ऑक्सिलरी केबल का कनेक्टिविटी दिया हुआ है। और ये है बैटरी कंपार्टमेंट। आप लोग देख सकते हैं यूट्यूब पे ये ज़ूक ब्रिक का कोई अनबॉक्सिंग रिव्यू नहीं मिलेगा। मैं भी सर्च कर रहा था ख़रीदने से पहले, तो एक अच्छा बात है मैं इसका पहला रिव्यू कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग को बहुत मदद मिल जाएगा शायद, क्योंकि ये स्पीकर अच्छा है, आप लोग ले सकते हैं। ये मुझे एक अच्छा फीचर लगा, इसलिए तो मैं ले लिया, क्योंकि वो बैटरी चेंजिंग का कोई झंझट नहीं है। ये लोकल मार्केट में मुझे मिलेगा और मैं चार्ज कर लूँगा। ये है इसका जो BL5C बैटरी, देखिए पूरा नॉर्मल वो जो नोकिया का बैटरी BL5C देखिए मेंशन भी हुआ है। BL5C का बैटरी, ये यूज़र रिप्लेसेबल बैटरी है।
गया। और ये देखिए पूरा जो फिनिश है साइड, और ये ऐसा है जो एकदम बैठने के लिए ये दिया हुआ है, ये हिलेगा नहीं और पूरा रबराइज फिनिश है, अच्छा लगता है और स्वेट नहीं आता है। और देखिए मॉडल नंबर दिया हुआ है यहाँ पे, और मेड इन चाइना ज़ूक का वेबसाइट दिया हुआ है। और दिखने में देखिए अच्छा लगता है ये वाला स्पीकर, ये है स्ट्रप ऐसा मिलता है। और ये है आपका जो यूज़र मैनुअल, आप लोग पढ़ना चाहे तो ज़रूर पढ़ लीजिए, ज़्यादा तो खास ज़रूरत नहीं पड़ता है ब्लूटूथ स्पीकर चलाने के लिए। कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन हुआ है, ज़रूर पढ़ लीजिए। वेट देखिए 145 ग्राम, ज़्यादा भारी नहीं, हल्का लगेगा। और आउटपुट पर 3 वाट, ब्लूटूथ प्रोफाइल भी दिया हुआ है। और फंक्शनल की कैसा काम करता है ये भी लिखा हुआ है। तो अगर पढ़ना चाहे पॉज कीजिए वीडियो को और पढ़ लीजिए। तो ये मिल रहा था बॉक्स के अंदर, ये तो माइक्रो USB टू USB डेटा केबल फॉर चार्जिंग के लिए दिया हुआ है। और ये है ऑक्सिलरी केबल, देखिए ऑक्सिलरी केबल भी दिया हुआ है, तो इससे कैंसिल करेगा। साइड कर देते हैं इसको भी साइड कर देते हैं। तो ये आ गया मेरा मेन स्पीकर, तो इसको अभी ऑन कर लेते हैं। और मैं एक 2-3 म्यूज़िक प्ले करके वो भी आप लोगों को दिखा दूंगा कैसे इसका साउंड क्वालिटी है। देखिए ब्लूटूथ मोड पे है, ऐसा एक यहाँ पे डिस्प्ले आएगा, ये रेड कलर का अंदर है। ये जो ऐसा जो स्पीकर ग्रिल दिया हुआ है ये बहुत खूबसूरत दिखता है। और ये वाला पोर्शन भी रबर है और ये भी रबर है, और ये वाला जो स्पीकर ग्रिल है। तो मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ऐसा है मेरा स्पीकर ज़ूक ब्रिक। तो कनेक्ट करने के लिए ब्लूटूथ में ऑन कर लेता हूँ, थोड़ा सर्चिंग कर लेते हैं। मुझे मिल गया है, ठीक है, ये वाला ऐसा कोड आ रहा है। हाँ हो गया प्यार, देखिए। तो कनेक्शन तो हो गया इसका। तो अभी तो गाना में प्ले कर लेता हूँ। तो प्ले करते हैं, मैं मिड साउंड पे रख के इसको प्ले करूँगा, क्योंकि मैं भी सभी को यही बोलता हूँ मैक्सिमम साउंड पे ऐसा स्पीकर को मत प्ले कीजिए। लॉन्ग टाइम पे इसका लाइफ कम हो जाता है, स्पीकर फट जाता है। तो मिड साउंड पे हर वक्त रखिए, तो स्पीकर लॉन्ग टाइम तक चल जाएगा। क्योंकि मेहनत का पैसे से आप लोग खरीदते हैं तो अच्छा ही है, अगर आपका चीज़ बहुत दिन तक चल जाए तो अच्छा है। यहाँ पे मैक्सिमम देखिए, साउंड क्वालिटी देख लीजिए आप लोग। और एक साउंड भी मैं प्ले कर लेता हूँ। देखिए बेस इफेक्ट अच्छा आ रहा है।
बहुत मैंने काम कर दिया इसको। देखिए बेस इफेक्ट एकदम बढ़िया आ रहा है। थोड़ा मैं इसको अभी इंक्रीज कर रहा हूँ। और भी एक साउंड में प्ले कर लेता हूँ। मुझे तो इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा लगा, आप लोग भी देख लीजिए, शायद अच्छा लग जाए। मैं तो प्रेफर करूँगा आप लोग ले लीजिए ब्लूटूथ स्पीकर ये ज़ूक का। ये बहुत कॉम्पैक्ट है, छोटा है और कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा आपको मिल जाएगा। थोड़ा वॉल्यूम इंक्रीज कर देते हैं। देखिए बूम बूम इफेक्ट बहुत अच्छा आ रहा है। थोड़ा वॉल्यूम कम कर देता हूँ और फिर से इंक्रीज कर देता हूँ। तो यही था मेरा एक क्विक अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट का वीडियो मेरा ज़ूक ब्रिक ब्लूटूथ स्पीकर का। शायद आपको पता चल जाएगा इससे कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। मैं 2-3 साउंड तो प्ले कर दिया हूँ, तो मुझे तो स्पीकर बहुत अच्छा लगा है। और इसका अगर आप लोग परचेस करना चाहें तो मैं इसका परचेस लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगा। आप लिंक पे क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगा और परचेस कर लीजिए। तो आप लोगों को गूगल पे जाकर सर्च करने का ज़रूरत नहीं। मैंने इसको पेटीएम से ख़रीदा है, आपको अमेज़ॉन, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगा। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो कीप वॉचिंग, थैंक यू एंड गुड बाय।